ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਇ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚੱਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵ ਨਿਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀਅ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀਅ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਹੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਥ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਕਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਓੜਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇੱਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚੱਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕੈ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕਿ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮਨ ਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜ ਕਾ ਇਸਨਾਨ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਪਾਵੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਵਾਨ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਰੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁਰੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣੈ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ
ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ, ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਉ, ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁਖ ਵੇਦ ਪਾਠ, ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ, ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ, ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ, ਅਸੰਖ ਸੂਰਮੋਹ ਭਗਸਾਰ, ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਇਤਾਰ, ਕੁਦਰਤ ਕਮਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਮੂਰਖੰਧ ਘੋਰ, ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ, ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ, ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ, ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ, ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹੇ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੇ ਇੱਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ, ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ, ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ, ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ, ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ, ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ, ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਯੋਗ ਵਖਾਣ, ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤੇ ਸਿਰ ਨਾਹੇ, ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤੇ ਤੇ ਪਾਹੇ, ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਨਾ ਵੈ ਨਾਹੀ ਕੋਥਾਉ, ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾਂ ਵਿਚਾਰ। ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ, ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ, ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ। ਭਰੀਐ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ, ਹੇ ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਐ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹੇ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵਹੁ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਓ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਓ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿਤ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਾਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਾਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗਾ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਾ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਹੀ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੇ, ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ, ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਉ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਉ, ਇਹ ਵਡ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤੇ ਉੱਚੇ ਕਉ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਧ ਅਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁੱਖ ਭੁਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉੱਠ ਉੱਠ ਜਾਹੇ, ਇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇ, ਹਿਤ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾਂ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰੁ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ,
ਵਾਜੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕੇਤੇ ਬਾਵਣ ਹਾਰੇ ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਪਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ ਗਾਵੈ ਤੁਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨੇ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨਾ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤ ਸਾਹੋ ਸਾਹਾਂ ਪਾਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮ ਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਏ ਕਾਰ ਚਲਾਵ ਹੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਭਾਉ ਲੱਖ ਹੋਏ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾ ਹੈ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਐ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ਼ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆ ਈਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀਅ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿੱਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ ਕਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾ ਬਲ ਸੂਰ ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਾਮਾ ਹੈ ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ ਜਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ ਪਾਓ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ ਭਾਂਡਾ ਪਾਓ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਰਥਾਲੇ
ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਏ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਓਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ, ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ, ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ, ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ, ਹੈ ਵੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੇ ਵੀ ਸੱਚ। ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲਖਵਾਰ, ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾ ਲਗਤਾਰ, ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਪਾਰ, ਸਹਿ ਸਿਆਣ ਪਾਲਕ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ, ਕਿਵ ਸਚਿਆਰਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਾਰ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਾਰ, ਸਦਾ ਭਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ। ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਕਿਲ ਵਿਖ ਨਾਸੇ, ਪਿਤਰੀ ਹੋਏ ਉਦਾਰੋ, ਜੇ ਸਿਮਰਤ ਸਭ ਕਿਲ ਵਿਖ ਨਾਸੇ, ਪਿਤਰੀ ਹੋਏ ਉਦਾਰੋ, ਸੋਹਾਰ ਹਾਰ ਤੁਮ ਸਦ ਹੀ ਜਾਪੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ, ਸੋਹਾਰ ਹਾਰ ਤੁਮ ਸਦ ਹੀ ਜਾਪੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ, ਜਾ ਕਾ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਰੋ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ। ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਾਰ, ਨਿਮਖ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਾਰ, ਸਦਾ ਭਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ, ਮਾਤਾ ਕੀ ਆ।
ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਕੋ ਹੋਏ ਦਿਆਲਾ ਸੰਤ ਸੰਗ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਕੋ ਹੋਏ ਦਿਆਲਾ ਸੰਤ ਸੰਗ ਤੇਰੀ ਪ੍ਰੀਤ ਕਾਪੜ ਪੱਤ ਨਿਮਕ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ ਨਿਮਕ ਨਾ ਬਿਸਰੋ ਤੁਮਕੋ ਹਰ ਹਰ ਸਦਾ ਭਜੋ ਜਗਦੀਸ਼ ਪੂਤਾ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਸੀਸ ਮਾਤਾ ਕੀ ਆਹ
तू मेरा पिता, तू है मेरा।
मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधक, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता। हर जी माता, हर जी पिता, हर जी व्रत पालक, हर जी मेरी सार करे, हम हर के बालक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा बंधक, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, एक आदमी वृद्ध आश्रम में पहुंचा। वृद्ध आश्रम में वहां के मैनेजर जो को जाकर कहता है कि ये औरत मुझे रास्ते में मिल गई थी, कहीं भटकती हुई, लगता है इसके बच्चों ने इसे घर से निकाल दिया, इसलिए मैं इसे यहां पर वृद्ध आश्रम में ले आया हूं। ध्यान देना, एक आदमी वृद्ध आश्रम के मैनेजर से कहता है कि मुझे एक औरत मिली है रास्ते में भटकती हुई, बुजुर्ग औरत, वृद्ध है, शरीर में ताकत नहीं, भूखी थी, तो मैं यहां पर ले आया कि इसे वृद्ध आश्रम छोड़ जाऊं। वो मैनेजर कहता है, आप जैसे भले इंसान आजकल कहां मिलते हैं, आपका बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इस वृद्ध की इतना विचार किया। वो आदमी उस वृद्ध औरत को छोड़कर चला गया। मैनेजर पूछता है उस वृद्ध औरत को कि अपने बच्चों का नाम और घर का एड्रेस लिखाओ, हर से बोले धन गुरनाम। वो वृद्ध औरत रो पड़ती है, कहने लगे नहीं, मैं अपने बच्चों का नाम नहीं बताऊंगी, क्योंकि अगर मैंने उसका नाम बताया तो उसका नाम खराब हो जाएगा। हर से बोले धन गुरनाम, कि लोग क्या कहेंगे मेरे बेटे के बारे में, बुरा भला कहेंगे कि अपनी माँ को रास्ते पे छोड़ दिया, मैं नहीं बताऊंगी। बच्चे ने घर से निकाल दिया, एक आदमी उसे वृद्ध आश्रम छोड़कर आ रहा है, पर वो कह क्या रही है कि मैं अपने बेटे का नाम नहीं बताऊंगी क्योंकि उसका नाम खराब ना हो जाए। घर से बोले धन गुरनाम, धन गुरनाम। ये मैनेजर ने किताब लिखी है माँ, उस किताब में वो लिखता है कि हैरानी की हद तो मेरी तब न रही जब कई सालों बाद मुझे ये पता चला कि जो आदमी छोड़कर गया था वही उसका बेटा था। हर से बोले धन गुरु नानक। जिसे मैं भला इंसान समझ रहा था, जो कहता है कि रास्ते में भटकती हुई मिल गई थी, उसी का बेटा था, उसे वृद्धाश्रम में छोड़ के गया। बाहर के देशों की तो मैं बात ही नहीं करता, वहां पर माता के मंदिर नहीं होते। घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। यहां पर हर कोई माता की यात्रा पे जाता है, मंदिर पे लाखों रुपए खर्च करते हैं, कई दिन लगाते हैं, माता का जयकारा करते हुए जाते हैं, पर घर में माँ भूखी बैठी होती है। घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और मनाते हैं मदर्स डे, बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मदर्स डे अच्छी बात है, मनाओ, पर
गुरु साहब जी हमें क्या शिक्षा देते हैं? ये साल में एक दिन नहीं है मनाने के लिए मदर्स डे, हर दिन मदर्स डे है। घर से बोले धन गुरु नानक, एक दिन नहीं मनाओ इसे, ये एक दिन मनाने वाली चीज ही नहीं। माँ होती क्या है? बच्चे घर से निकाल रहे हैं तो भी कहती है कि मेरे बेटे का नाम खराब ना हो जाए, घर से बोले धन गुरु नानक। दो ऐसी शख्सियतें हैं इस संसार में, दो शख्सियतें जो इंसान, जो बच्चा कितनी भी बड़ी से बड़ी भूल कर ले माफ कर देती है, वो दो शख्सियतें हैं। एक है परमेश्वर गुरु नानक और दूसरी है माँ, घर से वाले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक दिन कार्ड पे लिख के दे दिया आई लव यू मॉम, कह दिया ये नहीं होगा, ये नहीं है मदर्स डे। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन ध्यान देना साथ साथ जी, बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन कि माँ घर में है, माँ घर में, उसको छोड़कर अगर तू सेवा सिमरन करता है, उसकी सेवा छोड़कर, उसकी प्रसन्नता छोड़कर लोगों की प्रसन्नता लेता है, कोई भी लाभ नहीं। घर से बोलिए धन गुरु नानक। मैं यहां तक कह देता हूं, यहां तक कि कोई चाहे अमृत वेला क्यों ना संभालता हो और माता पिता के आगे बोलता है, बेहद भी करता है, कोई फायदा नहीं। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, कोई फायदा नहीं। ये वाणी कहती है और महापुरुषों के वचन है जो इसे प्रमाणित करते हैं। और दो पंक्तियां पढ़ी फिर विचार आगे बढ़ाते हैं। तू मेरा पिता, तू है मेरा मां, तू मेरा बंधन, तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता, तू है मेरा मां, तू मेरा बंधन, तू जो मिसालें दी गई हैं बार बार, माता पिता की तुलना अगर किसी से की गई है तो केवल और केवल भगवान से। घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जहां जहां भी गुरबाणी में यह समझाने की कोशिश की है कि निरंकार का, परमेश्वर का स्वभाव कैसा है, तो मिसाल दी है जैसे माता पिता होते हैं। घर से बोले धन गुरु नानक। इसीलिए तो कहते हैं ना,
कि भगवान ना दिखाई देने वाले माता पिता होते हैं और माता पिता दिखाई देने वाले भगवान होते हैं। हर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। महापुरुषों के वचन हैं। कोई रोज सुबह उठकर अपने माता पिता के चरणों में को हाथ लगाकर माथा टेकता हो, कोई सुबह उठकर माता पिता को सत्कार से हाथ लगाकर चरणों को माथा टेकता हो और फिर पूरा दिन उनका कहना मानता हो, उनके हृदय से आशीष लेता हो, हर रोज 68 तीर्थों के स्नान का फल उसके झोले में पड़ता है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। एक तीर्थ में जाना हो कितना खर्चा और कितना समय जाता है, फिर भी फल हाथ में आएगा कि नहीं पता नहीं। माता पिता के चरणों को माथा टेकने का और उनकी बात मानने का इतना फल कि 68 तीर्थ जितने भी दुनिया में हैं सबके स्नान का फल हर रोज उस इंसान की झोली में पड़ता है। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हजरत मोहम्मद साहब से उनके दोनों बच्चों ने पूछा, हजरत मोहम्मद साहब के दो बच्चे थे हसन और हुसैन, दोनों ने एक सवाल किया कि आप हमेशा कहते हो कि जन्नत में ऐसी है, जन्नत में वैसी है, जन्नत ऐसी होती है, जन्नत ऐसी होती है, क्या मरने के बाद ही जन्नत नसीब होगी, जीते जी नहीं हो सकते हैं। घर से बोले धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हजरत मोहम्मद साहब कहने लगे क्यों नहीं हो सकती, जाओ अपने माँ के चरणों में, उसकी सेवा करके उसकी प्रसन्नता हासिल करो, उसके चरणों में तुम्हें जन्नत का सुख हासिल होगा। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और ये सच है, सच है, तीन काल सच है। माँ के जैसा कोई भी नहीं, कोई भी नहीं। जितने भी बड़े बड़े महापुरुष हुए हैं, जितने भी, सब ने एक बात कही है कि आज हम जो भी हैं अपनी माता की वजह से। हर से बोलिए धन गुरु नानक, कि हमारी माँ ने हमें इस तरफ जोड़ा तो हम आज संत हैं, महापुरुष हैं, दुनिया हमें मानती है, तब जाके हमें प्राप्ति हुई है। फरीद को फरीद बनाने वाली उसकी माँ थी। हर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई कहता है फरीद गुड़ की वजह से जुड़ा, नहीं, फरीद जुड़ा मां की वजह से। बाबा नंद सिंह जी महाराज ने तो हद ही कर दी, हद कर दी। विचार करो सात संगत जी, 84 लाख जोनियां भुगत के ये शरीर मिला है, ये शरीर, फिर इस शरीर में इतने दुख देखने पड़ते हैं, जीवन भर दुख सह सह के फिर एक सोझी आती है, ज्ञान मिलता है, उस ज्ञान के बाद समय कितना बचता है, उसमें दिन रात एक करके सिमरन करके सही रास्ते पे चलकर कोई विरला गुरु नानक को पा सकता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। और बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन कहते हैं, अपने माता पिता के आगे तीन भ पढ़ लो, तीन भ, बाबा भूली जी, बाबा भला जी, बाबा भाणा जी। कहने का बच्चा मतलब, कहने का भाव कि अपने माता पिता के आगे सत वचन कर दो, ठीक है जी, आप जो कहो वो ठीक है। कहते थे उस बच्चे को जो कभी अपने माता पिता के आगे बोलता नहीं, जवाब नहीं देता, चुप कर जाता है, सेवा करता है, उनके हृदय की आशीष लेता है, ना उसे कोई अमृत वेले उठने की जरूरत, ना उसे कोई जप तप करने की जरूरत, ना उसे कोई सिमरन करने की जरूरत, ना सेवा करने की जरूरत। दुनिया के जितने अच्छे काम है कोई भी ना करे, केवल माता पिता की प्रसन्नता ले ले, वो क्या गुरु नानक के दर्शन करेगा। गुरु नानक ऐसे सिख के दर्शन करने आता है, भगवान ऐसे इंसान के दर्शन करने आता है जो अपने माता पिता के बात मानता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। मदर्स डे एक दिन का नहीं है, इसे हर रोज का बनाओ। माता पिता जिन्होंने हमें जन्म दिया, संत अतर सिंह जी मस्तुआने वाले, इतनी कमाई वाले महापुरुष,
अपने माता के चरण पकड़कर रो पड़े कि माता तेरी वजह से मुझे निरंकार की प्राप्ति हुई, अगर तू नाम ना जपती तो तेरी कोख में मैं प्रवेश ना करता और मुझे इस दुनिया में आने का सौभाग्य प्राप्त ना होता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, क्योंकि धन है वो माए जो नाम जपती है, जो अमृत वेला संभालती है, क्योंकि भगत केवल उनकी कोख से ही प्रकट हो सकते हैं, किसी फिल्में देखने वाली माता के गर्भ से नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता तू है मेरा मां, तू मेरा बंधक तू मेरा प्राता, तू मेरा पिता तू है मेरा मां, तू मेरा बंधक तू मेरा प्राता, तू मेरा राता सबनी ताई तापा के हाता जियो, तू मेरा पिता तू मेरा माता, तू मेरा बंधक तू मेरा प्राता। बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन किताब में लिखे हुए हैं कमाल के, कहते हैं अगर एक मां नाम जपने वाली है जो अमृत वेला संभालती है, अगर उसका बेटा उसकी सेवा करके उसे प्रसन्न कर लेता है, हृदय से आशीष ले लेता है, हृदय से कई लोग ना आकर कहते हैं आशीष दो, आशीष दो, सर पे हाथ रखो, आशीष ऐसे नहीं मिलती, मांगने से नहीं मिलती आशीष। एक बात हमेशा याद रखो, बात मानने से मिलती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जब आप किसी महापुरुष की बात मान लेते हो, एक माँ की बात मान लेते हो, किसी भी इंसान की बात मान लेते हो, तो उसके हृदय से अपने आप एक आशीष निकलती है, वो काया पलट के रख देती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु। और बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, माँ के हृदय की आशीष, एक माँ हो नाम जपने वाली अमृत वेला संभालने वाली, उसके हार्दिक हृदय की आशीष उसके बच्चे के सितारे बदल कर रख देती है, बदल कर। अगर उसके बच्चे की किस्मत में एक्सीडेंट लिखा है, टल जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अगर उसके बच्चे के किस्मत में गरीबी लिखी है, राजा बन जाएगा अगर माँ के हृदय से आशीष ले लेगा। अगर वो चाहे माँ हृदय से आशीष दे दे, बाबा नंद सिंह जी महाराज के वचन, उस बच्चे को प्रत्यक्ष गुरु नानक के दर्शन हो जाएंगे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। माँ के आगे कभी मत बोलना, कभी मत। मैं ऐसे कुछ लोगों को जानता हूँ पर्सनली, पर्सनली, जो अपने माँ पर हाथ तक उठाते हैं, गुरुदरबार में आते हैं, सेवा करते हैं, यहाँ तक कहते हैं कि हमारे कमरे में क्यों आते हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जिस माँ ने 9 महीने कोख में रखा उसे कहते हैं हमारे कमरे में क्यों आती है और हाथ उठाते हैं। गुरु साहब जी की हजूरी में दास कहता है ऐसा ऐसा बच्चा चाहे पूरा दिन गुरुद्वारे में सेवा करे, चाहे पूरा दिन जखमारे यहाँ पर आकर, चाहे कितना भी पाठ करे, कोई फल प्राप्त नहीं होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कोई फल प्राप्त नहीं होगा, चाहे कितने भी अच्छे काम कर ले, दुनिया के सारे अच्छे, अगर माता पिता के आगे बोलता है, उनकी बेअदबी करता है, उन पर हाथ उठाता है, उनके हृदय से अगर आशीष निकले, सितारे बदल सकती हैं, तो बशीष भी तो निकल सकती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये माँ का हृदय बशीष दे ही नहीं सकता, दे ही नहीं सकता, पर निरंकार तो दिख रहा है। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तुम्हारी कृपा ते
सब तेरा खेल अकारा जियो तू मेरा पिता पता ही होगा कि मुसलमान धर्म में जो सबसे अहम चीज है वो है नमाज और उन्हें यह सिखाया जाता है कि नमाज पढ़ते वक्त आपको कोई कत्ल भी कर दे नमाज नहीं छोड़नी प्यार से बोलिए धन गुरु नानक नमाज अदा कर रहे हो कोई आके चाकू भी मार दे तो नमाज छोड़ के उससे लड़ना नहीं है नमाज अदा करनी है इतनी सख्ताई है नमाज की कि मन जोड़कर नमाज अदा करो। हजरत मोहम्मद साहब जो सारा जीवन नमाज के लिए लोगों को प्रेरणा देते रहे एक बात कह के समझाने के लिए कि माँ क्या होती है एक बात कह गए कहने लगे कि अगर मेरी माँ होती मस्जिद के सामने मेरा घर होता मैं मस्जिद में जाता मस्जिद में नमाज अदा करने मैं नमाज अदा करनी शुरू कर देता मेरी माँ दरवाजा खोलकर घर का आवाज देती मोहम्मद तो मैं नमाज छोड़कर माँ के पास चला जाता प्यार से बोलिए धन गुरु नानक जो कहते हैं कि नमाज अदा करते वक्त कत्ल भी हो जाओ तो उठना नहीं है अगर माँ आवाज दे देती तो नमाज बीच में छोड़कर मैं चला जाता कहने का भाव जब खुदा ने ही बुला लिया तो नमाज किसे सुनानी प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक कभी भी अपने माता पिता की निरादरी नहीं करनी कभी भी नहीं जो संगत अमृत वेले से जुड़ी हुई है जब कुछ माताएं आकर मुझे कहती है ना कि हमारे बच्चे ऐसे हमारे बच्चे ऐसे तो मन रो पड़ता है ये वृद्ध आश्रम तो होने ही नहीं चाहिए थे ये कलंक है जिस देश में सबसे ज्यादा माता के मंदिर हो उस देश में माओं को वृद्ध आश्रम में जाकर रहना पड़े तो ये मंदिर में जाकर हम पूजा कर रहे हैं कि दिखावा कर रहे हैं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक एक कलंक है हमारे समाज पर आज मदर्स डे है सारी दुनिया कैसे भी मनाए आप भी मनाओ मैं किसी चीज में कट्टर नहीं हूं कि ये नहीं करना है जो करना है करो पर एक काम हो सके तो जरूर करना आज के दिन एक तो अपने माता पिता के चरण छूकर आशीर्वाद लेना पुरानी गलतियों की माफी मांग लेना वो माफ कर देती है वो माँ है प्यार से बोलिए धन गुरु नानक वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि वो माफ ना करे और मन ही मन आगे से प्रण करना कि आगे से कभी भी जो गलतियां हो गई सो हो गई आगे से अपने माता पिता का सत्कार करेंगे कभी भी उनकी बात काटेंगे नहीं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक उनके हृदय की आशीष लेंगे एक काम ये और दूसरा यहाँ पर वृद्ध आश्रम होंगे आज उन माताओं को अपने बच्चे याद आ रहे होंगे हो सके तो समय निकाल कर थोड़ी देर वृद्ध आश्रम में जरूर हो आना केवल आज के दिन नहीं हमेशा प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक क्योंकि गुरु नानक पातशाह ने हमें जो रास्ता दिखाया है वो अपने दुखों के लिए नहीं दिखाया दूसरों के दुखों में शामिल होना सिखाया है
ਹਰ ਸੇ ਬੋਲਿਆ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਪਿਤਾ ਤੂੰ ਹੈ ਮੇਰਾ ਮਾਤਾ ਤੂੰ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਆਇਆ ਰੋਨੇ ਲਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਜਿਸ ਚੀਜ਼ ਮੇ ਵੀ ਹਾਥ ਡਾਲਤਾ ਹੂੰ ਜਿਸ ਜੋ ਵੀ ਕਾਮ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਸੋਨਾ ਵੀ ਮਿੱਟੀ ਹੋ ਜਾਤਾ ਹੈ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਪੈਸੇ ਜੋੜ ਕਰ ਘਰ ਮੇ ਗਾਏ ਲੇਕਰ ਆਇਆ ਥਾ ਜੋ ਦੂਧ ਦੇਤੀ ਥੀ ਦੇਖ ਕਰ ਲੀ ਥੀ ਗਾਏ ਪਰ ਜੈਸੇ ਹੀ ਘਰ ਮੇ ਆਈ ਦੁੱਧ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇ ਰਹੇ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਇਹ ਕਿਸਾਨ ਲੋਕ ਉਨਕੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮਸ ਹੋਤੀ ਹੈ ਹਮਾਰੇ ਲਈ ਕੁਛ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉਨਕੇ ਲਈ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਗਾਏ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਕਰਨੇ ਵਾਲਾ ਇੱਕ ਇਨਸਾਨ ਬਾਬਾ ਰਣ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ ਪਾਸ ਆ ਕੇ ਕਹਿਤਾ ਹੈ ਕਿ ਜੋ ਗਾਏ ਲਈ ਹੈ ਬੜੀ ਮਜਬੂਰੀ ਮੇ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੇ ਉਹ ਦੁੱਧ ਨਹੀਂ ਦੇਤੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੋ ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਯਹਾਂ ਪਰ ਉਸ ਤਿੰਨ ਸਵਾਲ ਕੀਏ ਥੇ ਦਾਸ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਭ ਸੇ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਤਿੰਨ ਸਵਾਲ ਹਮਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਸੇ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਜਬ ਵੀ ਘਰ ਮੇ ਦੁੱਖ ਆਏ ਤੋ ਇਹ ਖੁਦ ਆਪਣੇ ਆਪ ਸੇ ਪੁੱਛ ਲਿਆ ਕਰੋ ਤਿੰਨ ਸਵਾਲ ਬਾਬਾ ਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਜੋ ਉਸਸੇ ਪੁੱਛੇ ਕਿਆ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਤੇ ਹੋ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਆਪਕੀ ਸੰਗਤ ਹੈ ਆਪਕੀ ਸੋਝੀ ਹੈ ਹਮ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਲੈ ਉੱਠ ਕੇ ਸਾਰਾ ਪਰਿਵਾਰ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਤਾ ਹੈ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਦੂਸਰਾ ਸਵਾਲ ਕੀਆ ਕਿਆ ਗੁਰੂ ਕਾ ਦਸਵੰਧ ਨਿਕਾਲਤੇ ਹੋ ਗੁਰੂ ਘਰ ਕੇ ਲਈ ਤੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸਮਝਾਇਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਬੁਰੇ ਵਕਤ ਮੇ ਵੀ ਦਸਵੰਧ ਨਿਕਾਲਣਾ ਨਹੀਂ ਛੋੜਨਾ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ ਬਚਨ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰ ਹਮਕੋ ਤਕਲੀਫ ਆ ਜਾਤੀ ਹੈ ਤੋ ਹਮ ਦਸਵੰਧ ਨਹੀਂ ਨਿਕਾਲਤੇ ਗੁਰੂ ਕਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੇ ਬਚਨ ਹੈ ਤਕਲੀਫ ਮੇ ਤੋ ਜ਼ਰੂਰ ਨਿਕਾਲਾ ਕਰੋ ਤਾਂ ਕਿ ਤਕਲੀਫ ਜਲਦੀ ਦੂਰ ਹੋ ਜਾਏ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜਬ ਇਹ ਦੋ ਬਚਨ ਕੀਏ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਆਂਖੇ ਬੰਦ ਕਰ ਲਈ ਆਂਖੇ ਖੋਲ ਕਰ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ ਘਰ ਮੇ ਮਾਤਾ ਪਿਤਾ ਹੈ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਮਾਂ ਹੈ ਪਿਤਾ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਗਏ ਹੈ ਮਾਂ ਹੈ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਸਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਤੇ ਕਹਿਣ ਲਗਾ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਕਮਰੇ ਮੇ ਪੜੀ ਰਹਤੀ ਹੈ ਰੋਟੀ ਡਾਲ ਦੇਤੇ ਹੈ ਰੋਟੀ ਦੇ ਦੇਤੇ ਹੈ ਖਾਣੇ ਕੇ ਲਿਏ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਦੋ ਰੋਟੀ ਤੋਂ ਲੋਕ ਕੁੱਤੇ ਕੋ ਵੀ ਦੇ ਦੇਤੇ ਹੈ ਮਾਤਾ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰਤੇ ਹੋ ਕਭੀ ਉਸਕੇ ਚਰਨ ਦਬਾਏ ਹੈ ਕਭੀ ਉਨਸੇ ਖੁਸ਼ੀ ਲੀ ਹੈ ਉਨਕੇ ਪਾਸ ਬੈਠੇ ਹੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੱਚ ਬਤਾਓ ਤੋ ਮੇਰੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਬੜੇ ਸਖ਼ਤ ਸੁਭਾਅ ਕੀ ਹੈ ਉਹ ਨਾ ਖੁਦ ਸੇਵਾ ਕਰਤੀ ਹੈ ਨਾ ਮੁਝੇ ਕਰਨੇ ਦੇਤੀ ਹੈ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗੇ ਤੂੰ ਯਹਾਂ ਪਰ ਲੈਣੇ ਕਿਆ ਆਇਆ ਹੈ ਸੰਤੋ ਕੇ ਪਾਸ ਡੇਰੋ ਮੇ ਤੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਚਾਬੀ ਤੇਰੇ ਘਰ ਮੇ ਹੈ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਕੋ ਜਾ ਕੇ ਸਮਝਾ ਘਰ ਵਾਲੀ ਕੋ ਸੁਖ ਚਾਹੀਏ ਉਸ ਕੋ ਪੁੱਛ ਅਗਰ ਚਾਹੀਏ ਤੋ ਅਬ ਮਾਤਾ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਆਜ ਹੀ ਸੇਵਾ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲੇ ਮਨ ਬਣਾਏ ਗਲਤੀਓ ਕੀ ਮਾਫੀ ਮਾਂਗੇ ਆਜ ਹੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇ ਮਾਤਾ ਕੀ ਗਾਏ ਦੁੱਧ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਗੀ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਔਰ ਤੇਰੇ ਰੁਕੇ ਹੋਏ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਚੱਲ ਪੜੇਗੇ ਤੇਰੀ ਖੁਸ਼ੀਓ ਕੀ ਚਾਬੀ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਕੇ ਹੱਥ ਮੇ ਉਸਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰ ਉਸਨੇ ਘਰ ਵਾਲੀ ਸੇ ਜਾ ਕੇ ਬਾਤ ਕੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਕੇ ਬਚਨ ਹੈ ਤੋ ਮੈਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮਾਨੂੰਗੀ ਉਸਨੇ ਮਨ ਹੀ ਮਨ ਅਰਦਾਸ ਕਰਕੇ ਮਾਫੀ ਮਾਂਗੀ ਗਾਏ ਕੇ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੀ ਬਾਲਟੀ ਰੱਖੀ ਤੋ ਗਾਏ ਨੇ ਸਾਰਾ ਦੁੱਧ ਉਤਾਰ ਦਿਆ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਉਨਕੀ ਪ੍ਰਸੰਨਤਾ ਕੀ ਹੱਦ ਨਾ ਰਹੀ ਸਿਰਫ ਮਨ ਬਣਾਇਆ ਕਿ ਮਾਂ ਕੀ ਸੇਵਾ ਕਰੇਂਗੇ ਅਬ ਇੱਕ ਲੋਟਾ ਭਰ ਕੇ ਦੁੱਧ ਕਾ ਜਬ ਮਾਂ ਕੇ ਪਾਸ ਲੇਕਰ ਗਏ ਬੇਟਾ ਔਰ ਘਰ ਵਾਲੀ ਤੋ ਮਾਂ ਹੈਰਾਨ ਹੈ ਕਭੀ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਾ ਆਜ ਦੁੱਧ ਲੇਕਰ ਆਏ ਹੋ ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਤੋ ਦੋਨੋ ਨੇ ਮਾਫੀ ਮਾਂਗੀ ਕਿ ਹਮਸੇ ਭੂਲ ਹੋ ਗਈ ਬਾਬਾ ਆਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਤ ਬਖਸ਼ੀ ਤੋ ਹਮ ਸੇਵਾ ਕਰਨੇ ਆਏ ਹੈ
पिछली भूल माफ कर दो, आगे से हम तन मन धन से आपकी सेवा करेंगे। माँ के आंसू निकल पड़े के धन बाबा नंद सिंह जी महाराज, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये होते हैं संत महापुरुष। लोग कहते हैं, कई कहते हैं, संतों महापुरुषों के पास लेने क्या जाते हैं। संत महापुरुष अपने से नहीं जोड़ते, तुम्हें सही रास्ता दिखाते हैं। प्यार से बोलिए गुरु नानक। कहने का भाव कि माता की सेवा की तो उसके दुख दूर हो गए। घर में माता थी, नित्यनेम भी कर रहा था, दसवंध भी निकाल रहा था, फिर भी सुख हाथ में नहीं आ रहे थे, क्योंकि माता घर में दुखी थी। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता। अगर ये माता है, उनको बचपन से सिखाया गया है, ए इज इक्वल टू बी, बी इज इक्वल टू सी, देयरफॉर ए इज इक्वल टू सी। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, अगर गुरु नानक को कहा है, तो गुरु नानक कौन है? माता पिता। घर से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। तू मेरा पिता, तू है मेरा माता, तू मेरा मेरा
संगत तुम्हें कभी बाज बेंती चौपाई हमरी करो हाथ दर इच्छा पूर्ण हुए चित की इच्छा तो चन्न बन गए I'm
शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो शुकराना शुकराना सतगुर तेरा शुकराना सारे बोलो आज भी तेरा शुक्राना कल भी तेरा शुक्राना आज भी तेरा शुक्राना कल भी तेरा शुक्राना रोज रोज तेरा शुक्राना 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 सतगुर तेरा शुक्राना हर सुबह तेरा शुक्राना हर शाम तेरा शुक्राना घड़िया
ਘੜੀਆਂ ਘੜੀਆਂ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ, ਪਲ ਪਲ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ, ਪਲ ਪਲ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ। ਸਬਸੇ ਪਹਿਲੇ ਤੋਂ ਉਸਨੇ ਹਮਕੋ ਮਾਨੁਖ ਜਨਮ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਦੇ ਅਰੋਗਤਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼, ਫਿਰ ਹਮੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਜੈਸਾ ਗੁਰੂ ਬਖਸ਼ਿਸ਼। फिर उसने हमें संतों का सत्संग बख्शे। सत्संग बोलो श्री। दुनियावी चीजें मिल जानी कोई बड़ी बात नहीं। धनधन बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे, थोड़े भागों से पुत्र मिल जाता है, थोड़े भाग हों मकान अपना बन जाता है, थोड़े भाग हो नौकरी अच्छी लग जाती है, पर जब बड़े भाग होते हैं तो सत्संग की ये घड़ी नसीब होती है। तो शुक्राना करें अपने गुरु का, हे सतगुरु आपने कृपा करके हमें इस वक्त अपनी शरण में रखा है, नहीं तो कोई इस वक्त अस्पतालों में पड़ा है, कितनी पीड़ा सहा रहा, कोई क्लबों में बैठा शराबें पी रहा है, कोई विचारों में बरत रहा है, कोई कहां भटक रहा है, पर तूने कितनी कृपा की हमारे अवगुणों को ना देखते हुए भी हमको अपने चरणों में जगह बख्शी है। कृपा करनी जिस तरह आज बख्शी है ना जगह, इस तरह रोज थोड़ी सी जगह दे दिया, बहुत सारी नहीं मांगते, उच्चारण करो श्री नामदेव जी कहते हैं, भगत नामदेव जी, जहां जहां ध्रुव नारद टेके नैक टिकावो मोरे। हे प्रभु जहां ध्रुव भगत को रखा है ना, जहां नारद मुनि जी को रखा है, बस उसी सत्संग में ना मुझे भी एक छोटी सी पीड़े जितनी जगह बख्श दे, ताकि मैं चौकड़ा मार के बैठ जाया करूं, लातें फैला के बैठने के लिए, आराम से लेटने के लिए जगह नहीं मांगता, बस थोड़ी सी जगह मांगता हूं कि तेरे चरणों में बैठने की जगह मिल जाए। साथ संगीत शुक्राना करो। एक नौकरानी राजे के दरबार में रोज झाड़ू दिया करती थी, संत हमारे कथा सुनाते थे, संत सुजान सिंह जी। राजे को तरस आ गया, बिचारी बुढ़ी हो गई है, उसने एक कीमती सुच्चा लाल दे दिया, उसको फेंक दिया, वो पल्ले से बांध के घर ले गई। राजे ने कहा चलो इसकी गरीबी कट गई, अब ये झाड़ू नहीं देगी, सुख से बाकी का जीवन निर्वाह करेगी, बहुत धन मिल गया, इसको सुच्चा लाल दे दिया। तो राजे ने क्या देखा, अगले दिन सुबह वो नौकरानी फिर झाड़ू दे रही है। पूछा अरे तुझे कल इतना कीमती लाल दिया तो आज फिर झाड़ू देने आ गई, अभी तेरा पेट नहीं भरा? बोले नहीं महाराज ऐसी बात नहीं है, धन तो बहुत मिल गया, साथ पुश्ते बैठ के भी खाएं तो ना खत्म हो, पर मैं तो झाड़ू इसलिए देने रोज आती हूँ, आज भी दे रही हूँ कि जिस झाड़ू देने की कृपा से मुझे लाल मिला है वो झाड़ू कैसे छोड़ दूँ। तो तेरे दरबार में कोई एक लाल है, पता नहीं फिर कब कृपा कर दे। तो हमारे संत बोलते थे भाई ये गुरु का शुक्राना नहीं करने आया, इतनी दातें गुरु से ले ली, मानुख जन्म भी ले लिया, श्वास भी ले लिए, देर रोकता भी ले ली, धिया पुत्र भी ले लिए, मकान भी ले लिए, मोटर गाड़ियां भी ले ली, फिर एक बारी शुक्राना नहीं करने आया तो अकल तो नौकरानी जैसी भी ना रही ना भाई, इतनी अकल तो रख लो। एक छोटे से बच्चे को चॉकलेट दे दें वो भी प्यार से कह देता है अंकल थैंक यू। तो तुम्हें गुरु नानक, तुम्हें परमेश्वर, तुम्हें सतगुरु इतना कुछ दे रहा है, सुबह उठ के एक बारी तो कह दियो शुक्राना शुक्राना सतगुरु तेरा शुक्राना।
सतगुरु तेरा शुकराना, ऐसा ना हो मीठे मीठे पदार्थ खाने वक्त तो शुकराना कर दे, क्योंकि ये जीवन है कभी पाना भी मनन का समा आ जाता है। बोलो श्री वाहेगुरु। लुकमान हकीम हुए हैं बहुत बड़े, उसको मंडी में से मालिक खरीद के लाया, गुलामों की मंडी से लुकमान हकीम को। छोटा सा था तो मालिक कहने लगा, लुकमान आज मुझे मन करता है मैं खरबूजा खाऊं, लेके आओ। तो वो गया ले आया, मालिक के आगे रखा। मालिक ने जब खरबूजे को काटा, फाड़ी मुंह में डाली, बड़ा कड़वा, सारे खरबूजे मीठे नहीं होते। इसलिए संगत में भी सारे सेवादार मीठे नहीं होते, कई कड़वे भी होते हैं। बोलो प्यार से श्री वाहेगुरु। तो जब उसने फाड़ी मुंह में रखी तो बड़ी कड़वी, तो थोड़ी सी भी अंदर ना जाए उसने बाहर जाके थूक दी, और जितना खरबूजा बाकी था खाना मालिक ने अपने गुलाम को दे दिया, बोला ये तू खा। तो उसने मालिक के चरणों में बैठ के सारा ही खरबूजा इतने प्यार से खाया जैसे मिश्री से भी मीठा। अब ध्यान देंगे तो मालिक कहने हैरान हो गया, अरे लुकमान तुम्हें ये कड़वा नहीं लगा? बोला मालिक जब तू रोज मीठे मीठे पदार्थ देता था तो आज कड़वा दे दिया तो क्या हुआ, वो भी तो तेरे ही हाथों से आया है, वो भी मुझे मीठा है। तो गुरु के भाणे को मानना सच्ची भक्ति उसी की है जिसने गुरु के भाणे को मीठा करके मनिया है, शुक्राना किया। गुरु अर्जन देव जी ततियों लोगों पे भी बैठ के कह रहे हैं तेरा किया मीठा है। हम तो कहते हैं सुख हमें दे, दुख हमारे पड़ोसी को दे दे। उच्चारण करो श्री, नहीं ये भक्ति भाव नहीं, ये प्रेम भावना नहीं है गुरु की तरफ। जब प्रेम भावना होगी गुरु से तो सबके लिए सद्भावना होगी, सद्भावना के साथ शुभ मनोकामना होगी, शुद्ध मनोकामना के बाद त्याग होगा, त्याग के बाद प्रेम प्राप्त होगा। उच्चारण करो श्री वाहेगुरु। तो गुरु कृपा करे आप सभी संपन्न रहे, गुरु नानक मेरा करे आप सबको संपन्न रखे, संपन्न के साथ आपको प्रसन्न भी रखे। नहीं तो धन पर आधारित बहुत मिल जाते हैं पर प्रसन्नता नहीं होती मन में। उच्चारण करो श्री। बड़े बड़े अमीर देखे हैं, पूछा भाई ये कितना अमीर है, बोला जी 16,000 करोड़ रुपया है, और शक्ल उसकी ऐसी है जैसे 3 दिन से रोटी नहीं मिली, ऐसे मुख मुरझाए। धन से खुशी नहीं आती, नाम जपने से चेहरे पे खुशी है। उच्चारण करो श्री। तो आप सब संपन्न रहें, हरे भरे रहें, फले फूले रहें, साथ में संपन्न के साथ प्रसन्न भी रहें, प्रसन्न के बाद परपन भी रहें। परपन का मतलब है अपने गुरु से जुड़े रहें और करते रहें उसका शुक्राना। शुक्राना शुक्राना सतगुरु तेरा शुक्राना, अरे बोलो सतगुरु तेरा शुक्राना, आज भी तेरा शुक्राना कल भी तेरा शुक्राना।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਸਤਿਗੁਰ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰਾਨਾ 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 जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। Oh.
गुरु जी सदा गुरु जी की। गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जो ग्राउंड फ्लोर पर मरीज बैठे हैं, बाहर से आए हैं हॉस्पिटल से, उन्हें ये पेपर जरूर दे दिए जाए, वो वांझे ना रह जाए। एक बात यहां पर दास स्पष्ट कर दे साथ संगत जी के, जो शब्दों का जाप दास कराने जा रहा है, मेरी जगह कोई दूसरा कोई भी बैठा होगा ना, आप में से भी कोई, तो भी ये वही चमत्कार करेगी जो मेरे बोलने से होने वाला है। कहने का भाव, ये इसलिए देह अरोग नहीं होगी हमारी क्योंकि ये मैं करा रहा हूं, ये इसलिए होगी क्योंकि ये गुरबाणी की ताकत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। मेरे पास कई लोग आते हैं कि हमारी देह रोग हो जाएगी ना, हम आएंगे यहाँ पर, तो मैंने कहा मेरे कहने से नहीं होगी, ये आपकी भावना से होगी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक धन गुरु नानक। जैसी जैसी भावना तैसा तैसा फल। गुरु मेहर करे हमें सुनने की, मन जोड़कर जपने की सुमत बख्शे, कृपा करें। आओ अब मन बिरत्या एकाग्र चित कर लीजिए, पीठ सीधी कर लीजिए, सावधान हो जाइए बिल्कुल, और सेवादारों से बेनती किसी भी प्रकार का शोर ना होने दें, किसी भी प्रकार का। गुरु मेहर करें कि बिल्कुल मन एकाग्र चित हो जाए। गुरु नानक पातशाह मेहर करके हमारा मन अपने चरणों से जोड़ लें। मेरे देह में भी रोग हैं, इसकी देह में भी रोग हैं, ये भी बीमार हैं, हम सब बीमार हैं, किसी को छोटी बीमारी किसी को बड़ी। गुरु मेहर करें, गुरु नानक मेहर करें, तक की नहीं हो सकता। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक धन गुरु नानक। ये गुरु नानक की मेहर के बिना हो सकता है? इतनी संगत रात को जुड़ी बैठी है संगत में, सत्संगत में, ये गुरु नानक की मेहर है यहाँ पर विशेष। आओ सब मिलकर पढ़े धन गुरु नानक धन गुरु नानक। पहले 13 बार मूल मंत्र का जाप, फिर उसके बाद इन शब्दों का जाप। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपह गुर प्रसाद जप आदि सच जुगाद सच है भी सच नानक होसे भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैपं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच। एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत
अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आग सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वय अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच एक ओंकार सतनाम करता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनी सैभं गुर प्रसाद जप आद सच जुगाद सच है भी सच नानक होसी भी सच धन गुरु नानक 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 बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे गुरबाणी कहे गुरबाणी कहे सेवक जन माने सेवक जन माने परतख गुरु निस्तारे परतख गुरु निस्तारे तीने ताप निवारण हारा दुख हंता सुख रास तीने ताप निवारण हारा दुख हंता सुख रास ताको बिघन ना को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास ताको बिघन ना को लागे जाकी प्रभ आगे अरदास तीने तो दुखहंता सुखरास ताको विघन ना
ਵਿਘਨ ਨਾ ਕੋ ਲਾਗੈ ਵਿਘਨ ਨਾ ਕੋ ਲਾਗੈ ਜਾਂ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਆ ਗਏ ਅਰਦਾਸ ਮਲਾਰ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ हे गोविंद हे गोविंद हे गोपाल हे गोपाल हे दयाल लाल हे दयाल लाल हे गोविंद हे गोविंद हे गोपाल हे गोपाल हे दयाल लाल हे दयाल लाल प्राण नाथ प्राण नाथ अनाथ सखे अनाथ सखे दीन दर्द निवार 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 हे समरथ अगम पूरन मोह मया धार मोह मया धार मोह मया धार मोह मया धार अंधकूप अंधकूप महापयान महापयान नानक पार उतार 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 बाणी गुरु बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है बाणी विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे विच बाणी विच बाणी अमृत सारे अमृत सारे गुरबाणी कहे गुरबाणी कहे सेवक जन माने सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे कोर दुख्यं कोर दुख्यं अनिक हत्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं जन्म दारिद्रं महाभिख्यादं महाभिख्यादं कोर दुख्यं कोर दुख्यं अनिक हत्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं जन्म दारिद्रं महाभिख्यादं महाभिख्यादं मिटंत सगल मिटंत सगल सिमरंत हर नाम सिमरंत हर नाम नानक जैसे नानक जैसे पावक कासट पावक कासट पसमंग करोत पसमंग करोत नानक जैसे नानक जैसे पावक कासट पावक कासट पसमंग करोत घोर दुख्यं अनिक हत्यं जन्म दारिद्रं महाभिख्यादं मिटंत सगल सिमरंत हर नाम नानक जैसे पावक काष्ठ भस्मं करोत पौड़ी लल्ला लावो लल्ला लावो औखद जाहु औखद जाहु दुख दर्द तह मिटह खिनाहु तह मिटह खिनाहु दुख दर्द तह मिटह खिनाहु तह मिटह खिनाहु दुख दर्द तह मिटह खिनाहु तह मिटह खिनाहु नाम औखद नाम औखद जह हृदय हितावे जह हृदय हितावे ताहे रोग सुपने नहीं आवे हर औखद सब घट है भाई सब घट है भाई गुर पूरे बिन विद ना बनाई गुरपुरे संजम कर दिया नानक तो फिर दुख ना थिया नानक तो फिर दुख ना थिया दुख ना थिया नानक तो फिर दुख ना थिया दुख ना थिया
बाणी गुरु, बाणी गुरु, गुरु है बाणी, गुरु है बाणी, विच बाणी, विच बाणी, अमृत सारे, अमृत सारे, गुरबाणी कहे, गुरबाणी कहे, सेवक जन माने, सेवक जन माने, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, सलोक सलोक, दीन दर्द दुख पंजना, दीन दर्द दुख पंजना, कट कट नाथ अनाथ, कट कट नाथ अनाथ, शरण तुम्हारी आयो, शरण तुम्हारी आयो, नानक के प्रभु साथ, नानक के प्रभु साथ, शरण तुम्हारी आयो, शरण तुम्हारी आयो, नानक के प्रभु साथ, नानक के प्रभु साथ, दीन दर्द दुख पंजना, कट कट नाथ अनाथ, शरण तुम्हारी नारी आयो, नानक के प्रभु साथ, शरण तुम्हारी आयो, नानक के भैरो महल्ला चौथा, भैरो महल्ला चौथा, उठत सुखिया, उठत सुखिया, बैठत सुखिया, बैठत सुखिया, भाव नहीं लागे, भाव नहीं लागे, जा ऐसे बुझिया, जा ऐसे बुझिया, राखा एक, राखा एक, हमारा स्वामी, हमारा स्वामी, राखा एक, राखा एक, हमारा स्वामी, हमारा स्वामी, राखा एक, राखा एक, हमारा स्वामी, हमारा स्वामी, सगल घटा का, सगल घटा का, अंतर जामी, अंतर जामी, रहाओ सोए अचिंता, सोए अचिंता, जाग अचिंता, जाग अचिंता, जहां कहां, जहां कहां, प्रभु तू वर्तन्ता, प्रभु तू वर्तन्ता, घर सुख वसिया, घर सुख वसिया, बाहर सुख पाया, बाहर सुख पाया, कहो नानक, कहो नानक, गुरु मंत्र दृढ़ाया, गुरु मंत्र दृढ़ाया, घर सुख वसिया, घर सुख वसिया, बाहर सुख पाया, बाहर सुख पाया, कहो नानक, कहो नानक, गुरु मंत्र दृढ़ाया, गुरु मंत्र दृढ़ाया, बाणी गुरु, बाणी गुरु, गुरु है बाणी, गुरु है बाणी, विच बाणी, विच बाणी, अमृत सारे, अमृत सारे, गुरबाणी कहे, गुरबाणी कहे, सेवक जन माने, सेवक जन माने, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, परतख गुरु निस्तारे, एक आस, एक आस, हर मन रखो, हर मन रखो, एक आस, एक आस, राखो मन माहे, राखो मन माहे, एक आस, एक आस, राखो मन माहे, राखो मन माहे, एक आस, एक आस, राखो मन माहे, राखो मन माहे, सर्व रोग, सर्व रोग, नानक मिट जाहे, नानक मिट जाहे, सर्व रोग, सर्व रोग, नानक मिट जाहे, नानक मिट जाहे, एक आस राखो मन माहे, राखो मन माहे, सर्व रोग
सर्व रोग सर्व रोग नानक मिट जा सोरठ महला पंजवां सोरठ महला पंजवां गए कलेश रोग सब नासे प्रभ अपने कृपा धारी आठ पहर आराधो स्वामी पूरन घाल हमारी हर जियो तू सुख संपत रास हर जियो तू सुख संपत रास राख लेहो भाई मेरे को प्रभ आगे अरदास राख लेहो भाई मेरे को प्रभ आगे अरदास जो मांगो सोई सोई पावो अपने खसम भरोसा अपने खसम भरोसा कहो नानक गुरपूरा भेटेओ मिटेओ सगल अंदेसा बाणी गुरु गुरु है बाणी विच बाणी अमृत सारे विच बाणी अमृत सारे गुरबाणी कहे सेवक जन माने प्रतख गुरु निस्तारे प्रतख गुरु निस्तारे अनेक उपावी रोग ना जाए अनेक उपावी रोग ना जाए रोग ना जाए रोग मिटे हर औखद लाए रोग मिटे हर औखद लाए अनेक उपावी रोग ना जाए रोग ना जाए रोग मिटे हर औखद राग बिलावल महला पंजवां दुपदे कर पंजवां एक ओंकार सतगुर प्रसाद अवर उपाव सब त्यागिया दारू नाम लया अवर उपाव सब त्यागिया दारू नाम लया ताप पाप सब मिटे रोग शीतल मन भया गुरपूरा आराध्या सगला दुख गया राखन हारे राखिया अपनी करमया गुरपूरा आराध्या सगला दुख गया राखन हारे राखिया अपनी करमया बाहां पकड़ प्रभ काटिया कीना अपनया सिमर मन तन सुखी सिमर मन तन सुखी नानक निर्भया निर्भया बाणी गुरु गुरु है बाणी गुरु है
ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਗੁਰਪੂਰੇ ਗੁਰਪੂਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਗੁਰਪੂਰੇ ਗੁਰਪੂਰੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਕਾਟਿਆ ਦੁੱਖ ਰੋਗ ਮਨ ਤਨ ਸ਼ੀਤਲ ਮਨ ਤਨ ਸ਼ੀਤਲ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਮਨ ਤਨ ਸ਼ੀਤਲ ਮਨ ਤਨ ਸ਼ੀਤਲ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਸੁਖੀ ਭਇਆ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਵਨ ਜੋਗ ਗੁਰਪੁਰੇ ਕਿਰਪਾ ਮਨ ਤਨ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਮਨ ਤਨ ਸੀਤਲ ਬਿਲਾਵਲ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਬਿਲਾਵਲ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਰੋਗ ਮਿਟਾਇਆ ਰੋਗ ਮਿਟਾਇਆ ਆਪ ਪ੍ਰਭ ਆਪ ਪ੍ਰਭ ਰੋਗ ਮਿਟਾਇਆ ਰੋਗ ਮਿਟਾਇਆ ਆਪ ਪ੍ਰਭ ਆਪ ਪ੍ਰਭ ਉਪਜਿਆ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤ ਉਪਜਿਆ ਸੁਖ ਸ਼ਾਂਤ ਵੱਡ ਪ੍ਰਤਾਪ ਵੱਡ ਪ੍ਰਤਾਪ ਅਚਰਜ ਰੂਪ ਅਚਰਜ ਰੂਪ ਹਰ ਕਿਨਹੀ ਦਾਤ ਹਰ ਕਿਨਹੀ ਦਾਤ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰੀ ਰਾਖਿਆ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਰਾਖਿਆ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਰਾਖਿਆ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਰਾਖਿਆ ਮੇਰਾ ਭਾਈ ਹਮ ਤਿਸ ਕੀ ਹਮ ਤਿਸ ਕੀ ਸਰਣਾਗਤੀ ਸਰਣਾਗਤੀ ਜੋ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਜੋ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਹਮ ਤਿਸ ਕੀ ਹਮ ਤਿਸ ਕੀ ਸਰਣਾਗਤੀ ਸਰਣਾਗਤੀ ਜੋ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਜੋ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਰਹਾਉ ਰਹਾਉ ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਵਈ ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਵਈ ਬਿਰਥੀ ਕਦੇ ਨਾ ਹੋਵਈ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਜਨ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਨਾਨਕ ਜੋਰ ਨਾਨਕ ਜੋਰ ਗੋਬਿੰਦ ਕਾ ਗੋਬਿੰਦ ਕਾ ਪੂਰਨ ਗੁਣਤਾਸ ਪੂਰਨ ਗੁਣਤਾਸ ਪੂਰਨ ਗੁਣਤਾਸ ਪੂਰਨ ਗੁਣਤਾਸ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾਂ ਸਿਮਰ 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 ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਸਿਮਰ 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 ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਤਾਪ ਰੋਗ ਤਾਪ ਰੋਗ ਗਏ ਗੁਰਬਚਨੀ ਗਏ ਗੁਰਬਚਨੀ ਮਨ ਇੱਛੇ ਮਨ ਇੱਛੇ ਫਲ ਪਾਇਆ ਫਲ ਪਾਇਆ ਤਾਪ ਰੋਗ ਤਾਪ ਰੋਗ ਗਏ ਗੁਰਬਚਨੀ ਗਏ ਗੁਰਬਚਨੀ ਮਨ ਇੱਛੇ ਮਨ ਇੱਛੇ ਫਲ ਪਾਇਆ ਫਲ ਪਾਇਆ ਸਿਮਰ ਸਿਮਰ ਗੁਰ ਸਤਿਗੁਰ ਆਪਣਾ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਸਗਲਾ ਦੁੱਖ ਮਿਟਾਇਆ ਸਗਲਾ
मिटाया सगला दुख मिटाया मन इच्छे फल पाया मन इच्छे फल पाया मन इच्छे फल सोरठ महला पंजवा सोरठ महला पंजवा बख्शिया पार ब्रह्म परमेश्वर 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 सगले रोग बिदारे सगले रोग बिदारे गुरपूरे की सरणी उबरे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे कारज सगल सवारे हर जन सिमरिया नाम आधार नाम आधार हर जन सिमरिया नाम आधार नाम आधार ताप उतारिया सतगुर पूरे अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार अपनी कृपा धार रहाओ रहाओ सदा आनंद करे मेरे प्यारे सदा आनंद करे मेरे प्यारे हर गोविंद गुर राखिया वडी वडियाई नानक करते की वड़ी वड़ियाई नानक करते की साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या साच शब्द सत भाख्या धन गुरु नानक सत श्री अकाल धन गुरु नानक दास तो हाथ जोड़कर बेनती करेगा कि इन शब्दों का जाप हर रोज किया कर हर रोज जब ये सीडी बन जाए तो इन शब्दों को सोते समय अपने पास लगाकर सुना करो ये एक दिन का नहीं 5 दिन का है ये महापुरुषों के वचन है 5 दिन ये कोई इस प्रकार जिस प्रकार से आज सबने मन वृत्ति एकाग्रचित करके सुना है गाया है गावी है सुनी है मन रखी है भाव इस प्रकार सुन लेंगे गुरु मेहर करेगा हम सबके तन मन और आत्मा तीनों आरोग हो जाएंगे प्यार से बोलिए धन गुरु नानक कहते हैं ना तीने ताप निवारण हारा तीन प्रकार के ताप होते हैं एक तन के रोग एक मन के रोग और एक आत्मा के रोग जो जन्म जन्मांतरों से हमारी आत्मा को लगे हुए हैं प्यार से बोलिए धन गुरु नानक ये तीनों प्रकार के रोग मिट जाएंगे गुरु नानक की अगर नजर हो गई प्यार से बोलिए धन गुरु नानक और उसकी नजर पाने का तरीका क्या है गावी है सुनिए मन रखिए पाओ दुख पर हर सुख घर ले जाए धन गुरु नानक आइए हम दो पंक्तियां पढ़े और समाप्ति दुख पर हर सुख घर ले जाए दुख पर हर सुख
पर